हेलो फ्रेंड्स, ये जो एक कैप्सूल है जिसमें कि दो दवाओं का मिश्रण है। एक है कैल्सिस्ट्रोल कैल्शियम और दूसरा है जिंक। तो फ्रेंड्स, इसमें जो कैल्सिट्रोल कैल्शियम की जो स्ट्रेंथ है वो 0.25 mcg में है और जो कैल्शियम है कार्बोनेट कैल्शियम है वो है 500 mg में और जिंक है 7.5 mg में। तो इसका जो यूज़ होता है फ्रेंड्स, वो अगर आपके हड्डियों में कोई कमजोरी हो तथा कैल्शियम की मात्रा आपकी बॉडी में कम हो, हड्डियों में टेढ़ापन हो और ऑस्टियोकोर्सिस तथा रिकेट्स, प्रेगनेंसी, हाइपोथेरिज्म में इस कैप्सूल का यूज किया जाता है। अमूमन जब एज ज्यादा हो जाती है तो उसमें हड्डियों में साउंड्स आता है, वहां पर भी आप इस कैप्सूल का यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसी तरह और संपूर्ण जानकारी के लिए आप मेडिसिन नॉलेज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स।